घर में रोज बिस्किट गायब हो रहे थे। जब कैमरा लगाया तो चोर निकली एक बिल्ली। एक घर में एक बिल्ली रहती थी। सबको लगता है ये बहुत सीधी है, बस चुपचाप बैठी रहती है। लेकिन रात को जैसे ही सब सो जाते, ये बिल्ली चुपके से किचन में घुस जाती। फिर धीरे से बिस्किट का डब्बा खोलती, एक बिस्किट उठाती और भाग जाती। एक दिन घर वालों ने देख लिया, बिल्ली के मुंह में बिस्किट था और फेस ऐसा जैसे बोल रही हो, मैंने कुछ नहीं किया। उस दिन के सब उसे बुलाते हैं बिस्किट चोर बिल्ली। ऐसी फनी बिल्ली के लिए एक लाइक तो बनता है। और चैनल सब्सक्राइब करना मत भूलना। थैंक्स।